प्रयागराजमध्ये अमृत स्नान करता यावं यासाठी जगभरातून कोट्यवधी लोक दाखल झालेत मौनी अमावस्येला त्रिवेणी संगमावर स्नान करता यावं यासाठी भाविकांची तळमळ असते यातूनच मध्यरात्री संगम घाटाजवळ प्रचंड गर्दी झाली आणि त्यात चेंगराचेंगरी झाली या घटनेत मृतांची संख्या दहा असल्याची प्राथमिक माहिती मिळते तर पन्नासपेक्षा जास्त लोक जखमी झालेत जखमींवर सध्या हॉस्पिटलमध्ये उपचार सुरू आहेत या घटनेनंतर आखाडा परिषदेने साधूंचं सा अमृत स्नान रद्द करण्याचा निर्णय घेतला बाबा रामदेव यांनी पहाटे गर्दीचा परिसर टाळून काही पवित्र स्नान केलं मौनी महत्व काय आहे आणि त्रिवेणी करण्यासाठी काय करता येईल याच्या ये सूचना सुद्धा त्यांनी दिल्या आहेत सनातन का अमृत काल है और अमृत स्नान मे ऐसा संयोग बनता है इस महाप्रयाग क्षेत्र में दैवी शक्ति हो का वो घनीभूत तो होकर के अपने आशीषों से हमें आनंदित आप्लावित अनुग्रहित उपकृत करती हैं तो जो भी आज मौने अमावस्या के इस अमृत स्नान में सौभाग्य प्राप्त कर रहे हैं वे सब मौन पूर्वक जप तप ध्यान भजन पूर्वक स्नान करें अपने हृदय में भगवान के प्रति अनंत कृतज्ञता का भाव रख करके जो कोई बड़ा दोष जीवन में उसका परित्याग करें और किसी एक बड़े सदगुण को जीवन में धारण करने का व्रत ले अपने सनातनी होने का गर्व करें और अनुशासन में भी रहें। कुछ ऐसी जब भीड़ बड़ी होती है तब उस समय यह भी हमें ध्यान रखना होता है कि हमारी किसी भी चेष्टा से कोई भी दुर्घटना ना हो इसके लिए सब लोग ध्यान देंगे तो सारा अनुष्ठान आ, पूरे निर्बाध गति से निर्विघ्न रूप से संपन्न होगा जो भी श्रद्धालु पूरे देश भर से यहाँ आ रहे हैं क्योंकि करोड़ों की संख्या है इसलिए धीरज रखें। धर्म का पहला लक्षण धैर्य है दूसरा कहीं रुके नहीं प्रवाह से आगे बढ़ते रहें। संगम का सबको लोभ है कि हम संगम पर जाकर के स्नान करें तो जो संगम पर न पहुंच पाए तो संगम के स्पर्श से ही चारों ओर स्पर्शित तो होकर के जल प्रवाह मान है इसलिए जहां भी जिसको जल प्रवाह दिख रहा है वो जल अमृत जल ही है उसको त्रिवेणी के संसर्ग से संपर्क से उसको अमृतत्व तो उपलब्ध है इसलिए जहां भी जिसको जल उपलब्ध है उसी जल को अमृत जल की भावना के साथ उसमें स्नान करेंगे तो फिर किसी भी तरह की आ, कोई आपदहापी नहीं मचेगी और हमारा स्नान भी पूरा संपन्न हो जाएगा और सनातन का गर्व हिंदू का महापर्व महाकुंभ ये हमें अपने अनंत पुण्य भी दे पाएगा दरम्यान उत्तर प्रदेशचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यांनी अफवानवर विश्वास न ठेवण्याचे आवाहन केलं तसंच भाविकांनी त्रिवेणी संगमावर गर्दी न करता विविध घाटांवर जाऊन स्नान केल्यास कोणतीही दुर्घटना होणार नाही असंही आवाहन उत्तर प्रदेश सरकारने केलेलं आहे दरम्यान गर्दी आणखी वाढण्याची शक्यता असल्याने इथे आता कशा पद्धतीचं व्यवस्थापन केलं जातं आहे ते बघणं महत्त्वाचं ठरणार आहे तुम्हाला याबद्दल काय वाटतं ते कॉमेंट बॉक्समध्ये नक्की लिहा व्हिडिओ पाहिल्याबद्दल धन्यवाद लोकमतचं यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब केलं नसेल तर ते सबस्क्राईब करा आणि फेसबुकवरही आम्हाला फॉलो करा पाहत राहा लोकमत डॉट कॉम